भारी भरकम वजूद, लंबी सी सूंड और बड़े बड़े कानों वाले हाथी को बच्चे अपना दोस्त और साथी तस्वुर करते हैं। और ये है कराची के चिड़ियाघर में मौजूद फुटबॉल से खेलती नूरजहां और मधुबाला, जिन्हें वो सब अंदाज और हरकतें सिखाई जा रही हैं जो उनके नन्हे दोस्तों के दिलों को लुभाती हैं। जम्बूरा आती पताए साथी एनप में डाके कुर्सी पे बैठो, ये प्यारे बच्चों हाथी से मिल लो, हाथी से मिल लो। 6 और 7 साला बेबी एलिफेंट के ट्रेनर का कहना है कि 9 उम्री में उन्हें माँ से जुदा कर दिया गया था, इसलिए ये छोटी छोटी बातों से खौफजदा हो जाती हैं। हमारी कोशिश ये है कि पब्लिक से टच कर रहे हैं ताकि मानूस कर रहे हैं, इस काबिल हो जाए कि सवारी वो चले। ज़ू में आने वाले बच्चे शिद्दत से मुंतज़िर हैं कि कब नूरजहां और मधुबाला की ट्रेनिंग मुकम्मल होगी ताकि वो इसकी सवारी कर सकें। कैमरामैन अली मोहम्मद जान के साथ नुसरत वसी, डॉन न्यूज़, कराची।